আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা রাহমাতিল আলামিন সাইয়্যিদিনা ওয়া নাবিয়িনা ওয়া কায়েদিনা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি ওয়া মান ওয়ালাহ ইলা ইয়াউমিদ্দিন। قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما بكم من نعمة فمن الله وقال في موضع آخر فبأي آلاء ربكما تكذبان معزز السامعين آپ سبھی کو میرے اسلامی تحیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دعا کریں اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اس بیٹھنے کو کہنے کو قبول فرمائے اور اس بیٹھنے کو اور سننے کو ذخیرہ آخرت بنائے اور ہمارے گناہ اس کے ذریعے اللہ معاف فرمائے اور ہم سب کی ضرورتوں کا اللہ سبحانہ وتعالی پورا فرمائے آمین۔ جیسا کہ بھائی ریاض صاحب نے کہا کہ ہم جمعہ کے دن چھٹی پر ادھر آتے ہیں، دنیا تو ساتھ لے کر جاتے ہی ہیں، کئی ساری ضروریتیں ہمیں ہوتی ہیں، رشتہ داروں سے ملاقات کرنا ہوتا ہے، دوستوں سے ملاقات کرنا ہوتا ہے، یا کوئی چیز خریدنی ہوتی ہے، تو اس طریقے سے دنیاوی جو بھی چیزیں ہوتی ہیں ہم تو کر ہی لیتے ہیں، لیکن یہاں سے دین کو بھی اگر ہم ساتھ میں لے کر جائیں گے تو اس چھٹی کا بھرپور فائدہ ہوگا اور یہ ہمیں آخرت میں کام آنے والی چیز ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب سے اپنا دین کا کام لے اور اس کے دین کو اچھے طریقے سے سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو عطا فرمائے۔ معزز سامعین، آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے فیمنزم اور اسلام۔ اگر آندھرا سے تعلق رکھنے والے آپ لوگ ہیں تو اس کو استری وادم کہتے ہیں، یعنی اس میں ہوتا یہ ہے کہ عورتوں کا سپورٹ کیا جاتا ہے کہ عورتوں پہ زور زبردستی نہیں ہونی چاہیے، ظلم تشدد کا شکار عورت نہیں ہونا چاہیے، اس کے ساتھ حسن معاملہ کرنا چاہیے۔ یہ کچھ چیزیں اس میں اس کے محرکات میں سے ہیں جو فیمنزم کو جو ہے منظر عام پر لاتی ہیں، لیکن اس کا دوسرا جو پہلو ہے اس پہ بھی ہمیں نظر رکھنا چاہیے کہ اصل فیمنزم کیا ہے، کیونکہ اس کا شکار ہمارے بچے بھی ہو سکتے ہیں، جس میں ہماری لڑکیاں ہیں، ہماری بیویاں ہیں، ہماری جو بہنیں ہیں، ہر کوئی اس میں شامل ہو سکتا ہے اور گمراہ ہو سکتا ہے۔ تو حقائق کو جاننا ضروری ہے تاکہ اس سے ہم بھی خود کی حفاظت کریں اور اپنے گھروں کی بھی حفاظت ہم کریں، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا قو انفسکم و اہلیکم نارا، کہ تمہیں خود کو بھی آگ سے بچانا ہے اور اپنے اہل خانہ کو بھی آگ سے بچانا ہے۔ تو معزز سامعین، اسلام ہمیشہ یہ تعلیم دیتا ہے کہ ہم اچھے اخلاق کے مالک بنیں، ہمارا کردار اچھا ہو، ہماری بات اچھی ہو، ہمارا معاملہ اچھا ہو، ہمارا اخلاق اچھا ہو، ہمارا اٹھنا بیٹھنا کسی کے ساتھ بھی ہو اچھا ہو، ہے کہ نہیں؟ تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، تم کسی سے بھی بات کرو تو وہ چاہے وہ آپ کا دوست ہو سکتا ہے، پرایا ہو سکتا ہے، مسلم ہو سکتا ہے، غیر مسلم ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کا کولیگ ہو سکتا ہے یا آپ کا کیا اڑوس پڑوس ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو، اس کے ساتھ جب بھی آپ بات کرو اچھی بات کرو۔ اچھی بات سے کیا ہوتا ہے؟ محبت بڑھتی ہے، آپس میں اتفاق و اتحاد کا ماحول پیدا ہوتا ہے، ایک دوسرے سے تعاون کا ماحول پیدا ہوتا ہے، اس سے خود ہمیں بھی فائدہ ہوتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ بھی اس سے خوش ہوتے ہیں۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ جنت میں لے جانے والے دو بڑے اعمال کیا ہیں، دو بڑے اعمال کیا ہیں، تو ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کو بتایا، الایمان باللہ، جنت میں لے جانے والا اہم جو عمل ہے وہ کیا ہے؟ ایمان باللہ، اللہ کے تعلق سے سچا ایمان، پکا ایمان اگر ہمیں ہے تو یہ ہمارا ایمان ہمیں جنت میں لے جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاملات ہمارے ہیں، جو ہمارا کردار ہے، اس کو بتاتے ہوئے فرمایا کہ حسن الخلق، کہ اچھا جو برتاؤ ہے، یہ اچھا برتاؤ آدمی کو جنت میں لے جاتا ہے، جنت میں لے جاتا ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ تم میں اچھا مسلمان وہ ہے جو اپنے عورتوں کے تعلق سے اچھا برتاؤ کرتا ہے، میں میرے گھر کی جو عورتیں ہیں ان کے تعلق سے میرا جو برتاؤ ہے وہ بہت ہی بہترین ہے۔ کس کا فرمان ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ٹھیک ہے۔ تو بات یہ سمجھ میں آئی کہ اسلام الحمدللہ چاہے مرد ہو، عورت ہو، بچہ ہو، بوڑھا ہو، ہر ایک کے ساتھ، مسلم ہو، غیر مسلم ہو، ہر ایک کے ساتھ
अच्छा बर्ताव करने की तालीम अल्हम्दुलिल्लाह हमें देता है। अब फेमिनिज्म का अगर हम लेते हैं तो इसमें एक नारा है जिसमें वो कहते हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, यानी ना शरीरम ना इष्टम, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। तो ये नारे को कुछ जो है तजिया करके जानने की कोशिश करेंगे कि ये नारा कहाँ तक सही है। सबसे पहले मेरा जिस्म मेरी मर्जी, क्या जिस्म मेरा है, मेरी मिल्कियत है, मैंने इसको बनाया है, मैंने इसको बढ़ाया है? नहीं, हरगिज नहीं है, कि नहीं? क्योंकि अल्लाह सुबहाना हो ताला कुरान में फरमाते हैं वल्लदी युसव्विरुकुम फिल अरहामि कैफा यशा, ठीक है, माँ के पेट में अल्लाह सुबहाना हो ताला ने जैसा चाहा वैसी सूरत अल्लाह ने हमें दी, अल्लाह ने हमें बनाया। तो ये जिस्म का बनाने वाला कौन है, इसमें आजा को फिट करने वाला कौन है, हमें आंखें देने वाला कौन है, कान देने वाला, हाथ देने वाला, बात करने की ताकत देने वाला, काम करने की ताकत देने वाला कौन है? अल्लाह सुबहाना हो ताला। यानी हमारे पास जो कुछ है नेमतों की शक्ल में, उमा बिकुम मिन नेमा, नेमतों की शक्ल में चाहे कान हो, आंख हो, जुबान हो, कुछ भी हो, ये सारी नेमतें, धड़कता दिल हो, है कि नहीं? हम सो भी जाते हैं तो हमारा दिल क्या है, धड़कते रहता है। ये कितनी बड़ी नेमत है अल्लाह सुबहाना ताला। ये सारी नेमतें किसकी तरफ से है? अल्लाह सुबहाना हो ताला की तरफ। तो जिस्म किसकी मिल्कियत है? अल्लाह सुबहाना हो ताला की मिल्कियत है। तो हमारी मिल्कियत कैसे होगी? मेरा जिस्म कैसा हुआ? हरगिज मेरा जिस्म ये नहीं है, बल्कि अल्लाह सुबहाना हो ताला की अमानत है। जिस्म अल्लाह सुबहाना हो ताला की अमानत है, इसीलिए कल कयामत के दिन अल्लाह सुबहाना हो ताला इन आजा को बात करने की ताकत देंगे, इन आजा को बात करने की ताकत देंगे। तो हमारे आजा, अगर हमारा जिस्म है, हमारा आजा हमारे मर्जी के हिसाब से बात करना ना, लेकिन क्या होता, हमारे आजा हमारे खिलाफ अल्लाह के दरबार में गवाही देंगे। जब इंसान हैरान और परेशान होकर पूछेगा कि भाई तुम मेरे आजा हो, मेरे जिस्म का हिस्सा हो, मेरे खिलाफ क्यों गवाही दे रहे हो, तो आजा कहेंगे अंतकनल्लाहुल्लज़ी अंतका कुल शई, कल तक हमें बात करने की इजाजत नहीं थी, ताकत नहीं थी, आज हमें जिसने हर चीज को बात करने की ताकत दी, उसने हमें आज बात करने की जुबान खोलने की ताकत दी है, तो हम पर जो भी मजालिम हुए हैं हम आज बयान करेंगे। तो हमारे आजा ही हमारे खिलाफ हो जाएं तो सोचिए कि हमें कोई बचाने वाला हो सकता है कि नहीं? अब दूसरे को कैसे, वो झूठ कह रहा है, वो इल्जाम लगा रहा है, लेकिन मेरा जिस्म का हिस्सा ही मेरे खिलाफ अगर गवाही दे तो मैं कैसे बच सकता हूं? तो इसका मतलब जिस्म हमारी मिल्कियत नहीं है, बल्कि हमारी अमानत है, जिसकी हिफाजत करके अल्लाह सुबहाना ताला के यहाँ हमें पहुंचना है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिना का कुछ ना कुछ हिस्सा आदम की औलाद को पहुंच कर रहता ही है। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बुरी चीज को देखना आंखों का जिना है, बुरी चीज का बोलना जुबान का जिना है, बुरी चीज का सुनना कानों की जिना है, बुरी चीज का करना हाथों का जिना है, बुरी चीज की तरफ चलकर जाना पैरों का जिना है। इन सारी चीजों को शर्मगाह या तो सच करती है या गलत करती है, इन सारी चीजों को शर्मगाह या तो सच करती है या तो गलत करती है। चुनांचे मुआज़्ज़ज़ समय गलत सोचना, गलत देखना, गलत सुनना, गलत करना, गलत बोलना, गलत राह पर चलना, ये सारी चीजें क्या है, बिल्कुल अल्लाह सुबहाना तआला के हाँ इनकी पकड़ होगी। चुनांचे आंख हमारे ही है, कान हमारे ही है, जुबान हमारी है, हाथ हमारे, पैर हमारे, लेकिन ये जो आमाल होंगे فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, जर्रा बराबर की नेकी भी हमने की तो अल्लाह के पास हम उसको पा लेंगे, और जर्रा बराबर की बुराई भी हमने की तो भी अल्लाह सुबहाना तआला उसको हमारे सामने पेश करेंगे। बल्कि जिंदगी की किताब आपके मेरे हाथ में देकर अल्लाह फरमाएंगे इकरा किताब, ये तेरी जिंदगी की किताब है, तू ही पढ़ ले, तू ही फैसला कर ले कि तुझे कहाँ जाना। अब एक अल्लाह की रहमत होगी, अल्लाह की मगफिरत होगी कि वह हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमें माफ़ कर दे और अपनी रहमत खासा से हमें जन्नत में दाखिला फरमा दे। इंशाअल्लाह अल्लाह सुबहानहू तआला अपनी खास जन्नतों में हमें दाखिला फरमाएंगे, उम्मीद जरूर रखनी चाहिए। उसके बाद दूसरी जो चीज है, हमारी मर्जी इत्तिबाए नबवी के साथ मशरूत है। हमारी मर्जी जो है किसके साथ मशरूत है? इत्तिबाए नबवी के साथ मशरूत है क्या? नहीं, किस तरीके से हम क्या कलिमा पढ़ते हैं? ला इलाहा इल्लल्लाह। हमारी लड़कियों के बात समझाना जरूरी है, ठीक है, बात समझ में आ रही? ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाह में हम कहते हैं कि कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, है कि नहीं? मेरी नमाज हो, मेरी कुर्बानी हो, मेरा जीना हो, मेरा मरना हो, हर चीज किसके लिए है? सारे जहानों के परवरदिगार रब्बे जुल जलाल अल्लाह सुबहाना हु तआला के लिए है। यानी मेरी हर हरकत
ठीक है, जो इबादत की शक्ल में होगी वो किसके लिए होगी, अल्लाह सुबहाना ताला के लिए होगी। और ये इबादत की शक्ल में जो भी काम मैं करूंगा वो किसकी सुन्नत के मुताबिक करूंगा, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक मैं करूंगा। चुनांचे अल्लाह सुब्हान व तआला कुरान में फरमाते हैं, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह। तुम अगर वाकई में चाहते हो कि अल्लाह सुब्हान व तआला भी तुमसे मोहब्बत करे, तुम्हें चाहे, तुम्हें प्यार करे, तो तुम्हें चाहिए कि मेरे नबी की इत्तिबा करो, मेरे नबी की इत्तिबा करो। मर्जी किसकी होनी चाहिए, अल्लाह की मर्जी। मर्जी किसके मुताबिक होनी चाहिए, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक होनी चाहिए। अगर हम मनमानी करेंगे तो कल क़यामत के दिन इसकी सजा हमें भुगतनी होगी। चुनांचे छोटी सी मिसाल देकर मैं आगे बढ़ता हूँ मुख्तसर अंदाज में। तीन नौजवान आते हैं, कोई गलत बात उन्होंने नहीं पूछी, है कि नहीं। आज तो दुनिया भी उम्र में हम मेरी मर्जी बोल रहे हैं, लेकिन वहां ऐसा नहीं था। तीन नौजवान आते हैं और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के ताल्लुक से पूछते हैं, देखते हैं कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा इबादत कर रहे हैं, हम तो गुनहगार हैं, हम और भी ज्यादा इबादत करना चाहिए। तो उनमें से एक नौजवान कहता है कि मैं कभी शादी नहीं करूंगा, यानी जिंदगी को मैं दीन के लिए वक्फ कर दूंगा, शादी नहीं। दूसरा नौजवान कहता है मैं जिंदगी भर रोजे रखूंगा, जिंदगी भर रोजे रखूंगा, ये भी इबादत है। तीसरा नौजवान कहता है मैं सोऊंगा ही नहीं, रात भर मैं जाकर इबादत करूंगा, कोई गलत काम नहीं कर रहा, इंटरनेट देखने की बात नहीं है, है क्या नहीं। लेकिन नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आते हैं पूछते हैं कि आपने क्या कहा, वो बताते हैं ये सारी चीजें, ये हमारे जज्बात हैं, क्योंकि दीन का जज्बा नौजवानों में ज्यादा होता है, है कि नहीं। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम सब में सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला मैं रोजे भी रखता हूँ, इफ्तार भी करता हूँ, और मैं शादी भी करता हूँ, और रात को सोता भी हूँ, और जागता भी हूँ, जाकर नमाज पढ़ता भी हूँ। तो फमन रगिबान सुन्नत, ये मेरी सुन्नत है, इस सुन्नत से जो भी रूगर्दानी करेगा वो मुझ में से नहीं है। चुनांचे मर्जी हमारी नहीं है, मर्जी अल्लाह सुबहाना तआला की है, और हमारी मर्जी किसके मुताबिक होना चाहिए, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए। उसके बाद तीसरी जो बात है, मेरा जिस्म मेरी मर्जी का तीसरा जो माना होता है वो ये कि मेरा जिस्म है, जिस्म को मैं कुछ भी कर सकता हूँ, यानी मैं चाहे तो कुछ भी कर सकता हूँ, क्या इसकी इजाज़त हमें है। मेरा जिस्म मैं काट लूंगा, मेरा जिस्म मैं खुदकशी कर लूंगा, मेरा जिस्म मैं जला लूंगा, ऐसी इजाजत इस्लाम देता हमें? हरगिज इस्लाम नहीं देता, बल्कि अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाते हैं ला तुल्कु बिअयदिकुम इला तहलुका, तुम जानबूझकर अपने आप को हिलाकत का शिकार मत बनाओ, है कि नहीं। हिलाकत का शिकार मतलब कोई सिगरेट पी रहा है, हिलाकत का शिकार हो रहा है, कोई शराब पी रहा है, हिलाकत के रास्ते पे चल रहा है, कोई जिना कर रहा है तो हिलाकत के रास्ते पे चल रहा है, कोई चोरी कर रहा है तो हिलाकत के रास्ते पे चल रहा है, कोई रिश्वत ले रहा है तो हिलाकत के रास्ते पे चल रहा है, कोई सूद ले रहा है, ब्याज जिसको बोलते हैं, तो हिलाकत के रास्ते पे चल रहा है, सब जहन्नम के रास्ते है ना। तो जानबूझकर अपने आप को हिलाकत का शिकार मत कर। कौन बता रहे हैं, कितने प्यारे अंदाज में बता रहे हैं, अल्लाह सुभान व तआला बता रहे हैं। अल्लाह सुबहाना तआला से रहीम कोई नहीं है, अल्लाह सुबहाना तआला से करीम कोई और नहीं है। चुनांचे मुआज़्ज़ज़ सामईन, ये भी सोच बिल्कुल गलत है कि मेरा जिस्म के साथ मैं जो भी चाहूं करूं, ये बिल्कुल इस्लाम में नहीं है। उसके बाद मेरा जिस्म मेरी मर्जी से तीसरी बात जो सामने आती हो ये कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी मतलब मुझे शादी की जरूरत नहीं। क्या मतलब मुझे शादी की, वहां तो इबादत के लिए उन्होंने कहा कि मैं शादी नहीं करूंगा। आजकल के लोग ये नहीं बोल रहे हैं, मेरा जिस्म मेरी मर्जी मुझे शादी की जरूरत नहीं है, मेरी जिस्मानी ख्वाहिश है, मेरा जिस्म है, मैं जैसा चाहे मेरे जिस्म की ख्वाहिश पूरी करूं। चुनांचे याद रखें कि ये इनकी जो बात है वो ये कहते हैं कि अगर आदमी राजी है तो जिना नहीं, शादी होने के बावजूद भी अगर आदमी राजी नहीं है तो जिना। अरे भाई, जिनसी जो ताल्लुकात हैं, जिनसी ताल्लुकात कब जायज होंगे, कब हलाल होंगे? शादी के बाद ही हलाल होंगे। शादी से पहले आपकी मर्जी हो ना हो, कुछ भी हो, जो जिनसी ताल्लुकात हैं ये हर एक के लिए, इधर मर्द के लिए भी उधर औरत के लिए भी हराम है। चाहे मर्द का ताल्लुक मर्द से जो लिवातत कहते हैं ये भी लानती फेल है, और उसी तरीके से जो औरतों में जो फेल होता है, ठीक है, ये भी जो है लानती फेल है। ये सारे लानती अफाल कहां से होते हैं? मेरा जिस्म मेरी मर्जी से आते हैं कि मैं किसको भी किसके भी हवाले मेरे जिस्म को करूं, मेरी मर्जी। ऐसा इस्लाम में नहीं है, यह हमें गलत रास्ते पर ले जा सकता है। इस सोच से हमारी बच्चियों को और हमारे बच्चों को हमें बचाना चाहिए। उसके बाद मुआज़्ज़ज़ सामईन, इससे जो तीसरी बात समझ में आती है वो ये कि ये कहते हैं कि हम ये जो फेमिनिज्म का जो इज्म हमने शुरू किया है या आवाज जो उठाई है, इसको इसका मकसद यह है कि बुलूगत से पहले बच्चियों की शादियां ना हो, बुलूगत से पहले वो जिनसी
शिकार ना हो, ठीक है, जिससे हमले का शिकार ना हो, यह हमारा मकसद है। तो माज़ा सामीन, अगर ये है तो यकीनन इस्लाम में इससे बेहतर तालीमात हैं, इससे बेहतर तालीमात हैं। और इस्लाम कहता है कि बगैर लड़की की रजा के शादी होती नहीं है, बगैर लड़की की रजा के शादी होती नहीं है। तो जो इस्लामी निज़ाम है अल्हम्दुलिल्लाह अकमल अंदाज में हमारे पास जब मौजूद है, तो हम उन चीज़ों की तरफ क्यों नज़र करें जो हमें इस्लाम से दूर कर सकते हैं। अब आखिर में दो बातें बताकर मैं बात ख़त्म करूंगा। मेरा जिस मेरी मर्जी में आजकल जो औरतें कहती हैं वो ये कि मैं हमल रखना नहीं चाहती। क्या मैं मशीन हूं, मैं हमेशा बच्चे जन कर दूंगी? मैं हमल रखना नहीं चाहती, मुझे पसंद नहीं है। अच्छा, थोड़ी देर के लिए गौर करें कि औरत का सपोर्ट अच्छी बात है भाई, जिसम में बच्चा पल रहा है, हैं? वईदल मऊदा तो कुतिलत, कि हर जिंदा दरगोर की जाने वाली बच्ची से पूछा जाएगा कि किस गुनाह के बदले में तुम्हें कत्ल किया गया। तो पुराने जमाने में तो मर्द कत्ल करते थे, अभी क्या कर रहे हैं? खुद माएं क्या कर रही हैं? मुझे हमल पसंद नहीं है, हमल गिरवा दे रही। तो औरतों से सवाल नहीं होगा, वो भी तो जान है ना। तुम्हारी मर्जी के लिए एक जान लेना कहां तक जायज है, सोचें थोड़ी देर के लिए। तुम्हारी मर्जी की खातिर पेट में पलने वाले एक जान को, उसको उसके जान लेने की इजाजत अल्लाह सुब्हान तआला कैसे दी? सुनाचे मुआज़ समिन, कितना बड़ा गुनाह हम कर रहे हैं इन चीजों से। थोड़ी देर के लिए हमारी औरतें भी जो है संजीदा दिल के साथ सोचना है, और हमें भी उन्हें समझाने की कोशिश करना है कि ये जो अफकार हैं ये हमें कहाँ ले जाते हैं और कितने बड़े गुनाह का ये जो है हमें शिकार करते हैं। उसके बाद आखिरी जो चीज़ है वो ये कि मुआज़ सामईन, आजकल का माहौल जो है इसको जहन में रखिए, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ तकरीबन सबकी शादी है हो गई है और आपके बच्चे होंगे, बच्चियाँ भी होंगी। बच्चियाँ चाहे मदरसे में पढ़ रही हों या असली तालीम इदारे में पढ़ती हों, बच्चियों के ताल्लुक से अगर वो हॉस्टल्स में हैं या स्कूल डेली जाती आती हैं, हमें हमेशा जो है जानकारी रखनी चाहिए। इसलिए कि जिनसी शिकार वो हो सकती हैं और जिन शिकार उनको कोई कर सकता है, लेकिन हरासमेंट हो सकता है, तलज्जुज जिसको कहते हैं, कुछ भी नहीं होगा, लेकिन वो दूसरे अंदाज में जो उसके जिस्म के साथ खेलेगा, जैसा कि हैदराबाद दीगर इलाकों कुछ इलाकों में जो रिपोर्टें आई हैं, तो छोटी छोटी बच्चियों के साथ भी जो गलत हरकतें की जाती हैं। तो यकीनन ये जो सारी चीज़ें ख़त्म करना ही हैं, इस्लाम इसके बिल्कुल खिलाफ है। तो चुनांचे हमें चाहिए कि हम अपनी बच्चियों का भी ख्याल करें, चाहे बच्चियाँ छोटी हों या बड़ी हों। इसका मतलब ये नहीं कि बच्चों का ख्याल ना करें, मर्द बच्चों के साथ भी ये सारी ज्यादती होने के इम्कानात हैं। चुनाचे हमें अपने मर्द बच्चों का भी ख्याल रखना चाहिए। ऐसा नहीं कि मर्द बच्चा है तो जब भी चाहे जब भी आए, हरगिज़ ऐसा मत कीजिए, क्योंकि यही आज़ादी होती है जो उसकी ज़िंदगी को या उसके बचपने को ले डूबती है। तो चुनाचे माज़ सामईन, ये कुछ चीज़ें थी मेरा जिस्म मेरी मर्जी से जुड़ी हुई। यकीनन जिस्म अल्लाह की अमानत है और मर्जी भी अल्लाह सुबहानहु ताला की है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बात कहे, उन दो बातों से मैं अपनी बात को ख़त्म करूंगा। उसमें से एक है कि जो कहता है रदीतु बिल्लाह रब्बन व बिल इस्लाम दीनन व बि मुहम्मदिन रसूलन, कि मैं अल्लाह को अपना रब मानते हुए पूरा रजामंद हूँ और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानता हूँ और इस्लाम को दीन मानता हूँ, तो ये जन्नत में दाखिल हो जाएगा। वजबत लहुल जन्ना, ऐसे आदमी के लिए जन्नत वाजिब हो जाएगी। ये हम सब के लिए आम है। औरतों के लिए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मन सल्लत खमसा, जिसने अपने पांचों वक्त की नमाज पढ़ ली जिस औरत में, और उसके बाद मन सामत शहरा, जो रमजान के पूरे महीने के औरत जिसने रोजे रख ली, मन अताअत ज़ौजहा, और जिस औरत ने अपने शौहर की इताअत की, ये सिफात जिन औरतों में होंगे, तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत के आठ दरवाजे होंगे, आठों दरवाजों से उसे बुलावा आएगा, दावत आएगी, चाहे वो किसी भी दरवाजे से जन्नत में दाखिल हो। कितनी बड़ी बात है। तो औरतें भी संजीदा दिल के साथ ये सोचें कि शौहर की फरमाबरदारी का माना है जन्नत का हासिल करना। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बगैर उज्र के, शौहर के बुलाने के बावजूद अगर इनकार करके औरत सो जाती है, तो वो जब तक के शौहर राजी नहीं होता तब तक फरिश्ते उस पर लानत भेजते रहते हैं।
है कि नहीं। तो अपनी मर्जी नहीं बल्कि अपनी मर्जी को अल्लाह के हुक्म के हवाले हमें करना चाहिए। माजा समेन जो भी बातें कहने और सुनने में आई हैं, इस पर अमल की तौफीक अल्लाह सुबहाना तआला कहने और सुनने से ज्यादा हम सबको अता फरमाए। आमीन वजाकुमुल्लाह खैरन वआखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।